रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ कौन है रे? अबे साले, अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें पकड़ मादरचोद, पकड़ भोसड़ी, पकड़ ले पहन के लौड़े, रुक तेरी बहन। क्यों रे मादरचोद? वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय। इससे तो बहुत मजा आएगा। रोम रोम भाइयों। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। चल अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े हुए। लेकिन ये साला कर। हाँ तो दोस्तों, ये सभी फनी साउंड इफेक्ट नॉन कॉपीराइट है। इसे डाउनलोड करके अपने वीडियो में लगा सकते हैं। इसे डाउनलोड करने के लिए अपने गूगल को ओपन करके सर्च कीजिए, माई इंस्टेंस फर्स्ट वाला वेबसाइट ओपन करो तो आप देख सकते हैं बहुत सारा साउंड इफेक्ट है। नीचे और भी साउंड देखने के लिए मिल जाएंगे। आप इस बटन पर क्लिक करके साउंड सुन सकते हैं। इसे डाउनलोड करने के लिए क्लिक कीजिए और थोड़ा नीचे देख सकते हैं MP3 का ऑप्शन आ रहा, इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक